it's amazing. I think it's amazing that not just men and women, but people are standing up for just calling out powerful men who think they can get away with anything, you know. And it's not very easy. It's extremely difficult. And I guess in America, you know, they've had the courage and the support from everyone to be able to do it. It's really wonderful to see. I don't think it's an industry thing, and I don't think it's an India thing. I just don't think we've come together yet to be able to do that in such a big way, yet. Just to talk about it only is very, very disturbing, and even think about something like this, it is genuinely very disturbing. But I definitely feel women are anyway way more superior than men. We are fighters, or hum jaise bhi situation ho, hamari life mein personal ho, professional ho, we all come out as fighters, because जैसे मैंने वहाँ भी कहा कि whether it's भगवान को भी हम लक्ष्मी कहते हैं, औरत के ओर से देखते हैं, औरत की तौर से हम उनको पुकारते हैं लक्ष्मी जी. अगर हम धरती की बात करते हैं तो धरती माँ करके बुलाते हैं. तो वी आर ऑल, जब भी कुछ वी डिस्कस समथिंग लाइक दिस, वी ऑल टॉक अबाउट विमेन. सो आई थिंक विमेन जो है बहुत ही सुपीरियर है. तो वी विल फाइट आउट ऑफ एवरी सिचुएशन इन लाइफ. आई थिंक इट्स एक्सट्रीमली सैड. It's extremely shocking, and I'm very surprised the way it's been reported. Just tarike se, but I'm sure let the facts come out, and can't wait for the culprit to get behind the bars, of course. And I think an FIR has been filed, but we should wait for the facts to also come out. Kya bolun, sharam ki baat hai yaar. Kya bolun main tere ko bilu. Tumhara kya comment rahega darling? Tu bata na. Apne maa bhin ko aise koi kar to tere ko kya lagega? Kya baatein kar rahe ho? Aise reaction mat poocho jisko tumko jiska answer malum hai darling. Kuch nahi hai to aata hu. I think that, you know, obviously we have to continue working hard at making sure that everyone enjoys equal rights. There's absolutely no tolerance towards violence. I think we have to continue working hard towards that. And it's a joint effort. Society has to work together for it. I just hope she gets justice. मैं इतना ही बोलूँगी जी. आई रियली हैव नो आइडिया वॉट टू से अबाउट दिस, क्योंकि यू नो ये हर आए दिन हमारी कंट्री में होता है. एंड रादर देन फोकसिंग ऑन इशूज़ लाइक दिस, आई डोंट नो वाई आर कंट्री एंड द यू नो रूलर्स एंड केयर टेकर्स ऑफ आर कंट्री आर रियली बिहाइंड मिनिस्क्यूल मैटर्स. आई थिंक जिस तरीके से हम वुमेन एम्पावरमेंट की बात करते हैं और वुमेन सेफ्टी की बात करते हैं, आई थिंक सिर्फ बातें करना ज़रूरी नहीं है. आई थिंक वी शुड टेक सम एक्शन टूवर्ड्स इट टू स्टॉप ऑल दिस नॉनसेंस फ्रॉम फाइनली हैपनिंग. आई थिंक हमने ये देख लिया है ना कि जब तक हम कुछ नहीं करेंगे तो बदलाव नहीं आएगा. सो वी नीड टू अंडरस्टैंड दैट देयर इज अ प्रॉब्लम, एंड वी नीड टू मेक श्योर दैट वी टैकल दैट प्रॉब्लम, क्योंकि कोई भी कर नहीं रहा है तो हमें ही करना पड़ेगा. तो इसलिए हम कर रहे हैं जितना हम कर सकते हैं, और हम और भी कर सकते हैं. आई फील देयर इज सो मच मोर टू बी डन. आई थिंक जो शर्मनाक चीज़ है वो है कि सो मेनी पीपल हैव हैड टू कम टुगेदर एंड मेक सच अ नॉइज, एंड यू नो देयर हैज बीन सो मच आउटरेज, तभी जाके इस केस को लिया गया है. एंड पीपल हैव यू नो हैव ब्रॉट इट आउट इनटू द ओपन एंड आर डीलिंग विद इट. जनवरी में हुआ है, अभी आप बताइए कितने महीने गुजर गए हैं. एंड यू नो देर आर सो मैनी गर्ल्स एंड सो मैनी फैमिलीज दैट सफर लाइक दिस, और उसको एक रिलीजियस एंगल दे दिया जाता है. ह्यूमैनिटी का क्या हुआ? वाई इज़ इट अबाउट religion, why is it about community, why is it about caste? It's not about any of those things. It's about humanity. It's a basic thing. Girls in our country need to be safe, and we cannot have a situation where they're constantly violated and people are constantly getting away with it. It's a problem. I think jo ek लोगों का दिमाग है इस कंट्री में, पता नहीं हम सबको क्या हो गया है, एकदम फिर गया है. एंड आई थिंक द मेन थिंग इज़ कि हम कहते हैं कि बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, बट आई थिंक लड़कों को पढ़ाना चाहिए और सच में उनको एक खींच के थप्पड़ मारना चाहिए अगर वो ना समझें कि उनको क्या बताया जा रहा है. इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, एंड देयर इज़ अ बिग प्रॉब्लम दैट मैन थिंक दैट दे कैन डू एनी थिंग टू वेमेन एंड गेट अवे विद इट. इट्स नॉट ओके. बट हम ये मैसेज दिया जा रहा है टू द कंट्री कि फियरलेसली अपराध हो रहे हैं वेमेन पर,
तो या सो आई एम इट्स अप टू अस टू स्टॉप इट नाउ गलत है अब मैं क्या बोलूँ इट्स वेरी रॉन्ग इट्स करप्शन एट टू मैनी लेवल्स इस केस में भी इतने टाइम से बाहर नहीं निकला क्योंकि ब्राइब्स दिए गए थे तो इट्स आई मीन वी आर बिकमिंग अ वेरी करप्ट कंट्री एंड वी शुडंट बी लाइक दैट वी आर अ फार बेटर कंट्री देन वी आर गिविंग आर सेल्व क्रेडिट फॉर मी वी शुड बी हम हमारी कंट्री में जो अच्छा है एंड दैट इज दैट वी आर सो डाइवर्स एंड वी आर अ सिंक्रेटिक कल्चर एंड वी शुड सेलिब्रेट दैट एंड वी शुड वर्क टुवर्ड्स मेकिंग यू नो एम्पावरिंग आर कंट्री एंड स्पेशली द वुमेन ऑफ दिस कंट्री जब तक एक लड़की एम्पावर नहीं होगी कंट्री आगे नहीं बढ़ सकता है आज मैं सुन रही हूँ जो भी यू नो एवरीबॉडी व्हाट दे आर सेइंग लॉट्स ऑफ ब्लेम गेम इज़ गोइंग ऑन कि गवर्नमेंट नहीं कुछ नहीं कर रहा है यू नो पॉलिटिकल पार्टीज आर मेकिंग दिस वन अबाउट द पॉलिटिक्स लेकिन मेरा एक ही आई एम हियर पीसफुली टू से कि बदल आने के लिए यू हैव टू स्टार्ट फ्रॉम ग्रास रूट लेवल्स नाउ हियर एज अ मदर ऑफ अ स्मॉल बेबी आई कैन से कि आई वॉन्ट ऑल मदर्स टू टीच देयर सन्स टू रिस्पेक्ट गर्ल्स टू रिस्पेक्ट वुमेन एंड दैट स्टार्ट्स वेरी अर्ली इन लाइफ और अगर एज अ सोसाइटी If we take that stance, badal aayegi, lekin it'll take time. It'll take 10 years. It'll take 5 years. But that change will happen today. As a society, we need to change the way women are looked at. The problem is that all this is happening because women are looked at the wrong way. And why is that? What are we doing wrong as parents? What are we doing wrong as a society? How are we portraying our women on screen? How are we talking about them? What are the jokes we're making? How are we demeaning them? That is why I'm here to say that is how we should be doing it. Not tu, main, hum, yahan, anger, cause, Modi government. No. As a mother, I'm here to tell all mothers, do your job and make the change happen in your own home. And that is how we can make a change. Do you think that change will happen? It will happen. I think education is a must at all levels because that's how you can teach a man to respect a woman and a woman to understand that she shouldn't be ashamed. Of even speaking out. They are saying, will it change that we all are here? I said, somewhere out there, some woman is listening and she is going to go and tell her family ki ye mere saath ho raha hai, ye hadsa ho raha hai. Somebody has to have the guts and for the guts, all our support needs to come into play to say we are with you. And that is the change we are making today. We are not going to have overnight change. Nahi hone wala hai. It'll take time. Buri nahi, zyada buri nahi ho rahi hai. Abhi we are talking about it. I feel it has always been there. It's been there even at the times of our parents, but nobody had the guts. If you, bol nahi paate, or kyunki they're ashamed. If you see, at least 4 out of 5 women are molested. I will guarantee you that. It's just that nobody has the guts to talk about it. If you look at my mother's era and our stories I've heard, of course there's there. It's just that aaj social media, news outlets, everyone's talking about it. People are here supporting it. So that fear has gone. So everyone's talking about it. Thank you so much. Amen to what you said. कि जल्दी मतलब जो चीजें हैं समय लगे हैं लेकिन शायद उस समय जल्दी आए सिनेमा बिल्कुल आने ही वाला है एंड वी आर गोइंग टू हैव मेनी इश्यूज लाइक दिस अनफॉर्चुनेटली वी आर गोइंग टू हैव मेनी गैदरिंग्स लाइक दिस दैट मींस देयर आर मेनी मोर इश्यूज गोइंग टू पॉप अप बट दैट विल मूव अस इन द राइट डायरेक्शन एंड द गवर्नमेंट नीड्स टू हेल्प इन टर्म्स ऑफ द राइट लॉज इन टर्म्स ऑफ द राइट मूवमेंट दे नीड टू सपोर्ट इन दैट वे वी नीड टू बी अ बेटर सोसाइटी दैट्स ऑल थैंक यू अगर आप कुछ अपने शब्दों में बताना चाहें मैं खुद यहाँ हूँ बिकॉज कहीं ना कहीं बहुत पेनफुल है तो मैं यहाँ इसलिए मुझे ज़्यादा बात नहीं करनी फिर भी कोई एक चीज़ जो बदलाव ला सकती है आप अगर अपने शब्दों में कहना चाहें लॉ एंड इन्फोर्समेंट ऑफ लॉ इफ फास्ट ट्रैकिंग ऑफ हाउ टू हैंडल क्रिमिनल्स हैपेंस आई थिंक वी विल बी इन अ मच बेटर प्लेस अगर 40 ही दिनों में हम अपने क्रिमिनल्स को सजा दे दें और वो भी कड़ी से कड़ी आई डोंट थिंक वी विल हैव दिस हैपन सो ऑफन थैंक यू एजुकेशन जरूरी है ब्रदर मैं हिंदी में बोलूँगा अगर आपको क्या कहना चाहेंगे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि उन्नाव में जो हुआ है कठुआ में जो हुआ है लोग इस वक्त एक बहुत बड़ा बवाल खड़ा कर रहे हैं कि जो आप प्रोटेस्ट कर रहे हो ये हिंदुओं के खिलाफ है
या मुसलमानों की तरफ से है, ये बकवास है। ओके, ये बच्चियाँ बच्चियाँ हैं, हिंदुस्तानी बच्चियाँ हैं। ओके, इनके ख़ानदान हिंदुस्तानी हैं, जो इनके लोग लड़ रहे हैं इनके लिए वो सारे हिंदू हैं। ओके, इस देश को हिंदू और मुस्लिम में बंटना ये अंग्रेज़ देकर गए हमें विरासत में, और हम इसे आगे ले जा रहे हैं, ये बंद होना पड़ेगा। फॉर इंडिया टू प्रोग्रेस ये जो है ये बंद होना पड़ेगा। आप हिंदू नहीं हैं, आप मुसलमान नहीं हैं, आप भारतीय हैं, सीधी बात है। दूसरी बात ये है, सीधी बात और सामने बात ये है कि बहुत लोग कह रहे हैं कि ये जो प्रोटेस्ट है ये एपॉलिटिकल प्रोटेस्ट है, मतलब इसका कोई राजनीति से संबंध नहीं है। ये गलत बात है, ये देश हमारा है, हमने कुछ लोगों को, चुनिंदा लोगों को ये देश चलाने के लिए कुछ देर तक दी हुई है। ओके, ये प्रजातंत्र है। ओके, ये हमारा देश है। ओके, हम जैसे चाहेंगे ये देश वैसे चलेगा, और हम ऐसे ये चाहते हैं कि इस देश में बलात्कार बंद हो, बलात्कार के लिए फास्ट ट्रैक कोर्ट्स हो, बलात्कारी जब साबित हो कि बलात्कारी है तो उस पर कड़ी से कड़ी सज़ा, उसको कड़ी से कड़ी सज़ा मिले, यहाँ तक कि मौत भी मिले, स्पेशली जो बच्चियों के साथ में या बच्चों के साथ में बलात्कार करते हैं, ये बिल्कुल भारत के सहन के बाहर है। ओके, कुछ लोग, मैं सामने से कह रहा हूँ, खुल के कह रहा हूँ, निडर होके कह रहा हूँ, आप सबको भी कहना चाहिए, कुछ लोग इन बलात्कारियों को बचाने निकले थे, ये बात सबके सामने है, सबके सामने है। अगर आप नहीं जानते तो प्लीज़ पढ़ लीजिए, देख लीजिए कौन थे वो लोग, ये आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। ओके, अगर आप कहते हो कि ये इस बात की कोई राजनीति से लेना देना नहीं है तो आप गलत कह रहे हो, क्योंकि राजनीतिक तौर पर इस बात को किया भी गया है और फिर उनको बचाने की कोशिश भी हुई है। आप सब जानते हो कि कौन है ये लोग। जिस दिन हम सब जागेंगे और कहेंगे कि हमको बेहतर भारत चाहिए और इन लोगों को लात मार मार के निकाला जाएगा और बेहतर लोगों को इनकी जगह में रखा जाएगा कि वो भारत हमारे लिए चलाएं और हमारे टर्म्स पर चलाएं, उस दिन ये देश बदलेगा। और मेरी दरख्वास्त है कि आप ये सब अपने जहन में बिठा लें और बहुत गौर से देखें कि जिन लोगों ने उन बलात्कारियों को बचाने की कोशिश की दोनों जगहों में वो एक ही थॉट प्रोसेस, एक ही मानसिक विचारधारा के से निकलते हैं, उभरते हैं। जिन लोगों ने इनको सपोर्ट किया है, कुछ लोग हैं ऐसे जो आप देख सकते हैं, जो इंटरनेट पे अभी इस वक्त बवाल चल रहा है, ओके, वो भी इसी विचारधारा से निकले हैं। ओके, वी नीड टू अंडरस्टैंड, इंडिया इन लोगों का नहीं है, इंडिया हमारा है। ओके, ये लोग एक बहुत बहुत छोटी और बहुत कमज़ोर सॉर्ट ऑफ माइनॉरिटी है हमारे सामने, और मैं हमारे बोल रहा हूँ, हिंदू मुस्लिम सब जो अपने आप को हिंदुस्तानी मानते हैं वो इन डिवाइसिव ताकतों से बहुत ज़्यादा ताकतवर हैं। वी नीड टू वेक अप, वी नीड टू चेंज दिस, एंड वी नीड टू सेव इंडिया राइट नाउ, एंड वी नीड टू सेव ऑल द गर्ल्स इन इंडिया राइट नाउ। आई थिंक ये सिर्फ एक केस नहीं है, ऑफकोर्स ये केस अब बहुत बड़ा हो गया, एंड थैंक गॉड बड़ा हुआ ताकि उसको उतने इट गेट्स दोज आई बॉल्स विच इट रियली नीड्स, बिकॉज आई थिंक लॉज नीड टू बी चेंज्ड, लॉज नीड टू बी मोर फास्टर इन टर्म्स ऑफ जो ट्रायल्स होते हैं, दैट नीड्स टू स्पीड अप, जस्टिस नीड्स टू कम रियली सून, देन we have been women have been suffering for years and years and eons and decades maybe and centuries, and I think high time auratein ab jaag rahi hain, samajh rahi hain, aur ek they have a certain urge now to have their own right, and again they understand that we need to be respected, hamari bodies koi khilona nahi hai, koi object nahi hai ki aaye khele chale gaye maar diya, utne hi insaan hai jitna ek aadmi insaan hai, उतना ही खाता पीता सोता है जितना एक औरत करती है, तो आदमी और औरत कंट्रीब्यूट कर रहे हैं टुगेदर सोसाइटी को, एक अकेला आदमी नहीं करता है, एंड आई थिंक इट्स हाई टाइम दैट द लॉज चेंज, एंड आई थिंक हाई टाइम दैट द पॉलिटिशियंस ऑफ दिस कंट्री टेक दिस मैटर वेरी वेरी सीरियसली, बिकॉज ये अब लिटरली पानी सर के ऊपर से निकल गया है, एंड आई थिंक अब टाइम है कि अगर कुछ नहीं किया गया तो आई थिंक शायद औरतों को अपने हाथ में लेना पड़ेगा सब कुछ, एंड देन आई डोंट नो वेयर इट गोज़ फ्रॉम देयर।
the one thing that I want to say is how many people, how many women, एक निर्भया हो गई, एक आसिफा हो गई, और कितनी लड़कियों के साथ, I mean, ये तो सिर्फ, you know, these are the highlighted cases. Otherwise, there is one every single day, somewhere or the other. तो कितनी सारी ऐसी cases आएंगी और उसके बाद आप, you know, you'll wake up. कब जाते हैं? They are not waking up. That's the point, the reason why we are here. It could be your sister, my child, her. It could be any one of us. So for how long? How long do we suffer this? अगर आप चेंज नहीं होंगे, अगर मैं चेंज नहीं होंगी, तो ये चेंज नहीं होगा. We want fast track justice and we want justice now. And I think very stricter punishments. Vidya ne जैसे पहले कहा कि अगर आपके मन में डर नहीं होगा, तो आप कुछ भी करेंगे, क्योंकि आपको लगेगा you can get away. Like बहुत लोगों ने यहाँ पे भी कहा कि you can, the whole thing of they feel they'll get away and that's why nothing is happening. So the reason the government needs to take a stricter stand is because they need to instill that fear in people, whether it is men or women, to from the wrongdoing. जब तक वो नहीं होएगा, जब तक डर नहीं बैठेगा, इंसान अपने कॉन्शियंस को कंट्रोल नहीं करेगा. So I think how dare does a person call the other person and say, oh please come here because this is a party happening. Raping a little girl is a party. I mean, how, where, what is this mentality? और कहाँ से ये आती है? ये हमारे सोसाइटी के अंदर है. There is a गंद है. इसको बाहर निकालना जरूरी है. और अगर उनको आप hang और punish नहीं करोगे, तो कैसे जाएगा आगे देश? How? There's a documentary which was done. There was a documentary which was done on in Haryana state. और वहाँ school के बच्चे, लड़के और लड़कियाँ ये समझते हैं कि rape लड़के और लड़की दोनों की गलती है, which is unbelievable क्योंकि ये हम थॉट प्रोसेस उनके मन में डाल रहे हैं. छोटे छोटे स्कूल के बच्चे कहते हैं कि लड़कियां चलती ऐसे हैं या जीन्स पहनती हैं तो इसीलिए वो हमको अट्रैक्ट करती हैं. रियली आई मीन दिस इज़ वेयर वी आर गेटिंग एट नाउ. वी आर देयर गोइंग टू डिसाइड व्हाट वी विल वेयर एंड देन दे विल फील अट्रैक्टेड और नॉट. इवन लड़कियाँ फॉर दैट मैटर ये सोचती हैं कि रेप लड़की और लड़के दोनों की गलती है. तो हम क्या सोच अपने बच्चों में डाल रहे हैं? आई थिंक ये चेक करना बहुत ज़रूरी है. एंड हरियाणा ऑनेस्टली इज़ अ स्टेट विच इज़ इट इज़ अ रेप स्टेट. आई एम सॉरी बट मैक्सिमम नंबर maximum number of rapes happen in that state and nobody does nothing. And ये सिर्फ mentality बच्चों की नहीं है, वहाँ पर औरतें जो हैं वो भी यही सोचती हैं कि लड़कियों को ज़्यादा बाहर नहीं चलना चाहिए. एक छोटा लड़का वो कहता है कि हाँ लड़कियों को जब काम हो तो ही निकलना चाहिए बाहर, वरना घर में रहना चाहिए. दिस इज़ वॉट वी आर पुटिंग इन देयर हेड्स एंड दैट्स द रीज़न वाई दे आर ग्रोइंग अप टू बी पीपल लाइक दिस हु आर रेपिंग चिल्ड्रन. सो आई गेस दैट वी आर डूइंग समथिंग डेफिनेटली रॉन्ग राइट एट द रूट लेवल ऑफ आर कंट्री. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू. खुन्ना से सड़कों पर उतरा है, आप किस तरीके से लोगों की सहायता को देख रही हैं? फायदा क्या है? ये तो ठीक है, बट इसका पनिशमेंट क्या होगा? आफ्टर अ फ्यू डेज दे गोइंग टू मेक यू फॉरगेट अबाउट इट. व्हाट कैन वी डू? इट इज द हायर अथॉरिटीज, वी शुड कम फॉरवर्ड. आप मुझे क्या पूछ रहे हैं? अपने बड़े लोग को पूछो, हम तो आम लोग हैं. एट ग्रास रूट लेवल सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो लग रहा है वो लोगों की मानसिकता बदलना है, क्योंकि इस किस्म की गंदी मानसिकता इस किस्म के इंसिडेंट में तब्दील होती है. आप चूंकि मैम एक बुद्धिजीवी क्लास से आती हैं, इंटेलेक्चुअल क्लास से आती हैं, आपको क्या लगता है लोगों की मानसिकता बदलने के लिए क्या किया जाना चाहिए? एजुकेशन इज वेरी वेरी इम्पोर्टेंट. फ्रॉम चाइल्डहुड दे शुड बी टॉट टू रिस्पेक्ट ईच अदर. A boy should be able to be, he should be taught to respect his sister, his friend, the girls, and the girls the same way. And the girls should be given extra looking after where education is concerned, not only the boy. Thank you.